अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको चिकन के कीमे के कबाब बनाना सिखाती हूँ। इसके लिए मैं ले रही हूँ 2.5 पाउंड चिकन का कीमा। चिकन के कीमे में मैं डालूँगी 2 दरमियाने साइज़ के प्याज। एक प्याज को मैंने इस तरह छोटा छोटा काट लिया है और दूसरे प्याज के साथ मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डालकर एक पेस्ट बना ली है और हरे प्याज को भी इस तरह छोटा छोटा काट लिया है। आधी गुठी हरा धनिया जो छोटा छोटा काट लेना है। 2 अंडे और 2 ही टेबलस्पून बेसन के हैं। कबाबों में जो मसाले डालेंगे वो हैं लाल मिर्च 1 टीस्पून, नमक 1 टीस्पून, सूखा धनिया पिसा हुआ 1 टीस्पून और काली मिर्च हाफ टीस्पून है। 1 टेबलस्पून साबुत सूखा धनिया डालना है। सफ़ेद ज़ीरा 1 टीस्पून डालनी है और 1 ही टीस्पून क्रश मिर्चों का डालना है। अब हम इन सब चीज़ों को कीमे में डालकर मिक्स करेंगे। अब कीमे को कबाब की शेप में बनाकर फ्राई कर लें। अब कबाब तैयार हैं, इनको डिश में डालकर सर्व करें। अल्लाह हाफिज़।